हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हम सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और खुश होंगे। सो गाइस, जैसे कि सर्दी का मौसम है और तकरीबन दिन पर दिन सर्दी और होती जा रही है, तो इस टाइम सुबह को लेट आँख खुली थी। तो मौसम कुछ अच्छा था तो मैं सोचा सबसे पहले मौसम दिखा। तो गाइस, नाश्ते में आज बना था जो कि आटे की मूसली और साथ में चाय। अच्छा, अब इसकी शेप ये बना जाए कि किस फूल का नक्शा है, मम्मा ने इतने प्यार से बनाया था और बहुत ज़बरदस्त बनी थी। उसके बाद मैंने अपना ड्रेस निकाल लिया था। ये है चेक प्रिंट की शर्ट, खूबसूरत सी रेड और ब्लैक कलर की माय फेवरेट प्रिंट है और ब्लैक कलर के साथ में इसके साथ ट्राउज़र और दुपट्टा है। तो फिर शावर वगैरह लेके फ्रेश हो गई थी, जे डॉट का बॉडी स्प्रे लगाए थे और स्किन केयर ज़रूर करनी चाहिए स्पेशली विंटर्स में, क्योंकि आपकी स्किन बहुत ही ड्राई हो जाती है। तो साथ में मैं मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही थी और वैसलीन वगैरह, इससे स्किन बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहती है। सो गाइस, जैसे कि आप लोगों को पता है वेडिंग सीजन चल रहा है और मेरी बहन की फ्रेंड का था निकाह, तो उसने उसके लिए एक खूबसूरत सा इमाम जामिन दिया जो कि उसको गिफ्ट करना था। एज अ शिया फ्रेंड ये सबसे खूबसूरत गिफ्ट होता है जो कि आपकी फ्रेंड को पसंद आता है। तो उसने मुझे कहा इसको खूबसूरत सा एक प्यार से सेटअप कर दो जो कि खूबसूरत भी लगे और मेरी फ्रेंड को पसंद भी आए, गिफ्ट के साथ इमाम जामिन भी। तो ये खूबसूरत से सेट कर दिया था। आप लोग को बताएं आप लोगों को कैसा Two लगा। hours later. तो गाइस, उसके बाद मेरी बहन अपनी फ्रेंड के फंक्शन से होकर वापस आ गई थी और उन्होंने ये खूबसूरत से फेवर डिस्ट्रीब्यूट किए थे अपनी फ्रेंड्स में। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि इस पर मेहंदी क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि निकाह से पहले उन्होंने एक मेहंदी का फंक्शन दिया था अपनी फ्रेंड्स के साथ, गेट टुगेदर था। सो गाइस, उसके बाद शाम का टाइम हो गया था और टी टाइम स्टार्ट हो जाता है, तो हम लोग ने दही बल्ले मंगवाए थे, समोसे मंगवाए थे और साथ में ये मज़ेदार सा केक रिसीव हुआ था जो कि मैंने खुद टी केक मंगवाया था। मैंने सोचा था डिफरेंट केक ट्राई कर चुकी हूँ और मेरे जो इंस्टा फैमिली है वो मुझसे ज़्यादा यही पूछती है कि आप टी केक, चॉकलेट केक वगैरह का भी रिव्यू शेयर करेंगे, ये कौन की कौन सी बेकर सबसे ज़्यादा अच्छा बनाती है। तो गाइस, जब मैंने इंस्टाग्राम पर सर्च किया तो मुझे एक पेज मिला, द बेक लैब। तो इनका टी केक मैंने सुना है काफ़ी फेमस है और इन्होंने स्पेशल कोर्स भी किया हुआ है। सो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी इनका ही टी केक ट्राई करती हूँ। सो जब मैंने इनका टी केक मंगवाया और मुझे रिसीव हुआ गाइस, सच में इसका टी केक बहुत ही बेस्ट है। अच्छा, जो क्रीम केक या बाकी केक वगैरह होते हैं वो हम अपने किसी इवेंट पर मंगवाते हैं या बहुत कम अपने लिए मंगवाते हैं घर में, लेकिन टी केक जो होते हैं वो घर में अक्सर ही आते रहते हैं, मतलब रेगुलर ही आते रहते हैं। हर 2-3 दिन बाद इसकी क्रेविंग हो जाती है। तो बेकरीज वगैरह से तो मंगवाते रहते हैं, लेकिन मैंने सोचा क्यों ना इस बार मैं किसी बेकर से मंगवाऊँ जिनका बहुत ही फ्रेश हो और डिफरेंट हो, क्योंकि बेकरी का भी इतना फ्रेश टी केक नहीं होता, लेकिन ट्रस्ट मी गाइस, इनका केक इतना ज़बरदस्त था। तो मैं आप सबको सजेस्ट करूँगी द बेक लैब से आप भी ज़रूर ऑर्डर कीजिए और इनका टी केक मेरी तरह आप लोग भी इंजॉय कीजिए। केक वाक़ई बहुत ज़्यादा यम्मी था, मेरे पापा को बहुत पसंद आया, मेरी मम्मा को भी बहुत पसंद आया और फैमिली में सबको बहुत पसंद आया। केक की क्वालिटी भी बहुत अच्छी थी। अच्छा, फिर साथ में बोनफायर नाइट थी आज हमारे घर में, तो सबसे पहले मैंने सोचा क्यों ना उस पर कोलों पर ही चाय बना लूँ। रात को DI खाने में वैसे ही बहुत ज़्यादा सर्दी हो जाती है, मौसम देख रही हैं। 1,000 years later. बोनफायर नाइट के लिए मैंने एक देसी सेटअप अरेंज कर लिया था, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है जब सारी फैमिली इस तरह से साथ मिलकर बैठती है और हम सारे साथ साथ होते हैं, तो मुझे बहुत पसंद आता है। कि वैसे भी आजकल की इतनी बिजी लाइफ हो गई है, किसी को किसी के साथ बैठने का टाइम नहीं होता। सो भाई जॉब से फ्री होते हैं या बाबा जब जॉब से फ्री होते हैं तो हम लोग इस तरह से अरेंजमेंट कर लेते हैं ताकि सब साथ मिलकर बैठे और इस तरह से गपशप कर रहे थे। और आज बाबा को भी छुट्टी थी अपने ऑफिस की जॉब की तरफ से, तो यहाँ आग वगैरह जला के बारबेक्यू के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर ली थी। और ये खूबसूरत से वीडियो मैंने बनाई थी जो कि अब मैं देख रही हूँ जब वॉइस ओवर कर रही हूँ व्लॉग का, और मुझे खुद को बहुत पसंद आ रही है। इतनी प्यारी लगती है ना इस तरह की वीडियोस, जैसे इंस्टाग्राम की रील्स में चल रहे थे। तो मैंने सोचा था मैं अपने व्लॉग में भी इस तरह की वीडियो बना के अपलोड करूँगी। मेरी दुआ है अल्लाह पाक आप सबको भी अपनी फैमिली के साथ हमेशा साथ रखे और इस यहाँ तरह पर से सारी एंजॉय फैमिली करवाए। इकट्ठी हो गई थी और हम लोग बोनफायर नाइट एंजॉय कर रहे थे, साथ में बारबेक्यू बनाए थे। बारबेक्यू वैसे ही सर्दियों की रातों में तो अक्सर हर वीकेंड ही बनते रहते हैं हमारे घर में भी। आप लोग बताएं, आप लोग को विंटर्स में बोनफायर नाइट करना अच्छा लगता है और गेट टुगेदर करना। सो यहाँ पर जो चाय बनाई थी वो सब पी रहे थे और साथ में वो केक एंजॉय कर रहे थे जो ना बेक लैब से बनवाया था। सबको बहुत ही पसंद आया, बहन भाइयों को भी।
तो मैं आप लोग को ये सजेस्ट करूँगी कि इनका केक इसलिए भी बहुत ज़्यादा फ्रेश था, इन्होंने मक्खन डाला था स्पेशल ब्लू बैंड का, और इनके टी केक बहुत ज़बरदस्त है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझसे अपना फीडबैक कमेंट में ज़रूर शेयर कीजिए या इंस्टाग्राम पर। अच्छा, आप लोग इनसे ऑर्डर करने के लिए आप लोग इनसे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। मैंने इनका इंस्टाग्राम पेज साथ में अटैच कर दिया, आप लोग इनको ऑर्डर कीजिए और ज़रूर ट्राई कीजिए। A few moments later. तो यहाँ पर हमारा बारबेक्यू वगैरह सब बन गया था और सब फैमिली मिलके एंजॉय कर रहे थे, ये खा रहे थे। एज़ अ व्लॉगर लाइव हमारी ये मुश्किल होती है कि हमारा खाना अक्सर ठंडा हो जाता है, बट हमारे वीडियोस बनाने के चक्कर में हम लोग थोड़ा-सा लेट हो जाते हैं। बट बने मज़े का बना था और हम सब ने बहुत एंजॉय किया। अच्छा, माशा से हमारे घर में इतना मज़े का बारबेक्यू बनता है कि हमें रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा घर का बना हुआ बारबेक्यू बहुत पसंद है। असल में बहुत फ्रेश भी होते हैं और बहुत टेस्टी भी। उसके बाद जैसे ठंड का मौसम है तो हम लोग ने साथ में जलेबियाँ मंगवा लिए थे और सबने मिलकर ये एंजॉय किए। जलेबियाँ बहुत मज़े के बने हुए थे और जलेबियाँ हमने शीरी महल स्वीट्स वाले बेकरी से मंगवाए थे और बहुत फ्रेश थे। तो गाइस, बोनफायर वगैरह नाइट एंजॉय करने के बाद, यम्मी सा डिनर करने के बाद, उसके बाद मैंने ग्रीन टी बना ली थी और हम सब के लिए। तो सर्दियों की रातें हों तो ग्रीन टी बगैर तो गुजारा नहीं। इसी के साथ आज का व्लॉग खत्म होता है। उम्मीद करती हूँ आपको व्लॉग बहुत पसंद आएगा। इसको शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, फीडबैक दीजिएगा कमेंट में आपको व्लॉग कैसा लगा। थैंक यू।